अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स से खुश आमदीद जी। तो नाज़रीन कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। मेरी दुआएं आपके साथ हैं। आज की इस वीडियो में जो मैं नुस्खा बताने वाली हूँ खांसी के लिए है। खांसी बहुत ज़्यादा बच्चों को बड़ों को हो जाती है और हमारे को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। हमारे सीने में दर्द शुरू हो जाता है, बाज़ लोगों के पेट में भी दर्द शुरू हो जाता है खांसी करते करते। बाज़ लोगों के सर में बहुत ज़्यादा शदीद दर्द होता है और बाज़ लोगों के तो आँखों में पानी भी आना शुरू हो जाता है खांसी करने की वजह से। हमारे जो है बहुत ज़्यादा जब पट्ठों में भी तकलीफ़ होना शुरू हो जाती है, जब पट्ठों में दर्द होता है तो पीछे कमर में भी दर्द चला जाता है और बहुत ज़्यादा हमें परेशानी का सामना करना पड़ता है। आज मैं आपको खांसी का बेहतरीन इलाज बताने वाली हूँ और इसमें जिन चीज़ों का आपने इस्तेमाल करना है, इसको बताने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल बटन आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि इस तरह के मुफीद कामयाब नुस्खे आप तक बहुत जल्द पहुँचते रहें। ठीक है जी। मज़ीद ऐसी मालूमाती वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिए। आज अपने किन चीज़ों का इस्तेमाल करना है? सर्दी गर्मी आप ये मेरा नुस्खा इस्तेमाल करेंगे और सर्दी के अंदर भी बाज़ बच्चों को बहुत ज़्यादा खांसी का हमला हो जाता है और हम खट्टी चीज़ों का इस्तेमाल करते रहते हैं। बाज़ लोग तो सर्दी के अंदर भी ठंडा पानी नहीं छोड़ते, इसलिए आप लोगों ने ठंडे पानी को छोड़ देना है जब तक आपकी खांसी को आराम नहीं आ जाता। महंगे से महंगे शरबत आपने पिए होंगे, उससे आपकी जान छूट जाएगी। और क्योंकि शरबत जो है बहुत ज़्यादा नींद लाते हैं, हम कैसे कोशिश करते हैं कि बस हम जाग लें, मगर हम जाग नहीं सकते क्योंकि हमें शरबत पिया होता है, हमें बहुत ज़्यादा नींद आती है और मज़े की नींद आती है। तो उसमें जो है हमें सुकून के लिए वो उसके अंदर ऐसी चीज़ डाल देते हैं जिसकी वजह से हमें नींद आ जाए और हमें खांसी का हमला ना हो। मगर हमें ये नहीं करना कि हमें नींद आए, हम सोएं, हमें शरबत पी के हम सो जाएं, तो ये इसका हल नहीं है। इसका हल ये है कि आप यूनानी देसी दवाओं का आप इस्तेमाल करें तो आपको हमेशा हमेशा के लिए आपकी खांसी जो है उसका जो हमेशा के लिए हमें ख़त्म करना है। ये वक्ती तौर पे आपको आराम आ जाता है, मगर हमें वक्ती तौर पे आराम नहीं करना, हमें हमेशा के लिए आराम करना है। इसमें जो है आपने किन चीज़ों का इस्तेमाल करना है? इसमें मुलट्ठी है। मुलट्ठी जो है आपको थोड़ी इस तरह की मोटी ले लेनी है, क्योंकि बाज़ मुलट्ठियाँ जो होती हैं वो बारीक बारीक आप ले लेते हैं इस तरह की, तो इसमें कोई फ़ायदा नहीं है इसका, इसमें कोई ताकत नहीं है। इसलिए आपने इस लकड़ी को नहीं लेना इस तरह की बारीक। आप जब दुकानदार से मुलट्ठी लें तो मैं आपको यही कहना चाहूँगी कि आप लोग इतनी मोटी लकड़ी लें ताकि इसकी अफादियत आपको अच्छे तरीके से मिल जाए। ठीक है जी। अब आपने क्या करना है, इसके साथ आपने बादाम का इस्तेमाल करना है, जो कि आपकी कमर का दर्द, जैसे मैंने बताया पट्ठों में दर्द हो रहा है, सीने में दर्द हो रहा है, तो ये बादाम आपको ताकत देगा और आपको जो है खांसी का हमला भी कम हो जाएगा और आपकी कमज़ोरी भी दूर हो जाएगी। और इसमें बादाम आपने इस्तेमाल करने हैं। इसके बाद आते हैं मुनक्का की तरफ। मुनक्का जो है अगर आपके पास इतनी पुरानी भी है तो कोई बात नहीं, बाज़ लोग जो हैं इनकी शक्ल देखकर इसको छोड़ देते हैं, मगर मैं आपको कहना चाहूँगी कि ये बहुत ही फ़ायदेमंद मुनक्का है जो इतने रंग की हो जाती है। तो इसके अंदर से आपने बीज को निकाल लेना है। बीज निकालने के बाद फिर आपने इसको इस्तेमाल करना है। मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसको किस तरह बनाना है इस दवाई को और किस तरह आपने इस्तेमाल करना है। सबसे पहले तो आपने बादाम, मुलट्ठी और मुनक्का, बादाम को आपने तोड़ लेने हैं। बादाम आपने इसी तरह के लेने हैं जैसे मैंने बताया कि पहले भी पिछली वीडियो में बता चुकी थी कि ये बादाम जो होते हैं ये कागज़ी बादाम होते हैं, दांत से टूट जाते हैं और इसके ऊपर डॉट आप देख रहे हैं इस तरह के आपने बादाम ने मीठे होते हैं ये सारे। तो इसलिए खांसी के लिए आप दवा तैयार कर लें, तो इसलिए आपने मीठे बादामों का ही इस्तेमाल करना है। इसको आप घर में लाकर तोड़ कर इसमें आपने गिरी को निकाल लेना है। खुले हुए बादाम बिल्कुल भी आपने नहीं, क्योंकि उसकी अफादियत कम हो जाती है। तो आपने ये बादाम लेकर आने हैं, मुलट्ठी आपने लेनी है और मुनक्का के बीज आप निकाल लीजिएगा अंदर से। इन सब चीज़ों को आपने हम वज़न ले लेना है, 50-50 ग्राम आप लेकर आएँ और इसको आपने मुलट्ठी का आपने पाउडर बना लेना है। 50 ग्राम आपके पास मुलट्ठी का पाउडर होना चाहिए, 50 ग्राम आपके बादाम होने चाहिए और 50 ग्राम ही आपके पास मुनक्का होनी चाहिए। तो अब आपने हम वज़न लेकर इसको पीस लेना है अच्छे तरीके से। इसका जो है आपने इन सब चीज़ों का जब पाउडर बना ले, मुलट्ठी का भी और मुनक्का का भी अच्छे तरीके से पीस लेना है। मुनक्का को भी आपने एक पेस्ट बन जाएगा ये, तो इस पेस्ट को आपने बादाम के पाउडर में और मुलट्ठी के पाउडर में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। जब आप मिक्स करेंगे तो इसको चने के बराबर, जो चने की दाल होती है उसके बराबर आपने गोलियां बना लेनी है। छोटी छोटी गोलियां बनाएं और एक गोली आप बच्चे को दें या बड़े को 2 गोलियां दे सकते हैं। छोटे बच्चे को 1 गोली दें और मुंह में रखकर वो चूसें। 3 दिन तक आपने ये दवाई को खिलाना है, सुबह दोपहर शाम। आप यकीन जाने खांसी ऐसे जाएगी जैसे कभी थी ही नहीं।
खांसी में इतना फ़ायदा होगा कि जितने भी बूढ़े हैं, बड़े हैं, बच्चे हैं, औरतें हैं, मर्द, सबको आप ये मेरी दवाई बनाकर दें। इंशाअल्लाह ताला खांसी जो है हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। और ये बनाकर रख सकते हैं, कोई ख़राब होने वाली चीज़ें नहीं हैं कि ये ख़राब हो जाएंगी। मगर जब आप किसी प्लास्टिक के डब्बे में रखेंगे तो फिर जो है आपको इसकी प्लास्टिक की स्मेल आ सकती है। मगर आपने इसको कांच की बरनी में, कांच के जार के अंदर आपने इसको रखना है, बंद करके रख सकते हैं। कोई ये चीज़ें ऐसी ख़राब होने वाली नहीं है। जब भी यूनानी दवाएं बनाएं, जैसे मैं बताती हूँ, तो वो यूनानी दवाएं जो आपने कांच के जार में ही रखनी है, प्लास्टिक में बिल्कुल भी नहीं रखनी, क्योंकि इसकी हिफाजत ख़त्म हो जाती है। अब आपने इसको जार में बनाकर रख लीजिएगा कांच के, और बनाकर आप 3 दिन तक खिलाएं। अगर खांसी को फ़ायदा नहीं हुआ, फ़ायदा थोड़ा सा हुआ है, तो आप 3 दिन से ज़्यादा भी आपको खिला सकते हैं। तो ये बहुत कामयाब नुस्खा है। महीना 15 दिन भी आप खा लें अगर आपको फ़ायदा, ताकि आपकी हमेशा के लिए खांसी ख़त्म होनी चाहिए। खट्टी चीज़ें, ठंडी चीज़ों का आपने इस्तेमाल नहीं करना, तो आपको बेहतरीन आपको इस दवाई का रिज़ल्ट मिलेगा। तो ये कामयाब नुस्खा मैंने आप तक पहुंचाया। अब आपका काम है कि दूसरे लोगों को मेरी वीडियो शेयर करें, ताकि वो लोग भी जो खांसी में मुब्तला हैं, बहुत ज़्यादा अस्पतालों में दाखिल हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा बीमारी की जंग लड़ रहे हैं, तो उन लोगों को मेरी ये वीडियो जो ज़रूर शेयर कर दें, मेरी वीडियो दूसरों तक पहुँचा दें, ताकि आप लोगों के लिए, वो लोग जो है बीमार हैं, आप लोगों के लिए दुआगो बन जाए। मैं चाहती हूँ कि जिस तरह मैं काम कर रही हूँ, इस तरह आप लोग भी इसी तरह दूसरों को फ़ायदा दें। फ्री में आपको फ़ायदा मिल रहा है, घर बैठे ही आपको फ़ायदा मिल रहा है, तो आप लोग क्यों नहीं दुआ लेते? आप लोग भी दुआ लिया करें। मेरी वीडियो जब सुने, देखें, शेयर कर दिया करें, ताकि दूसरे लोग भी फ़ायदा हासिल कर सकें। ठीक है जी। आज की खूबसूरत बात, हम किसी के दिल में झांक नहीं सकते, ये जान नहीं सकते कि कौन हमारे साथ कितना मुखलिस है, लेकिन वक्त और रवैये जल्द ये एहसास दिला देते हैं। ठीक है जी। आज की इस बात पर भी गौर कीजिएगा और इन बातों पर ज़रूर अमल करना है जो मैंने आज आपको बताई, और इस खूबसूरत बात पर भी अमल करना है जो मैंने आज आपके साथ शेयर करी। ठीक है जी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, लाइक करें, शेयर करें, बेल बटन आइकन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि इस तरह के कामयाब नुस्खे आप तक बहुत जल्द पहुंचते रहें। अपना और अपने घर वालों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा और बाजी पर उनका इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह निगहबान।